मुझे खोने के बाद एक दिन तुम मुझे याद करोगे। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अमन खान और आज मैं लेकर आया हूँ आपके लिए कि आप अपनी खांसी को कैसे दूर करें। तो कई लोग होते हैं जिनको खांसी होती है, बहुत ज़्यादा खांसी होती है, रात भर खांसते रहते हैं, दिन भर खांसते रहते हैं, खांसते खांसते उनके फेफड़ों में तकलीफ़ सी होने लगती है। तो आज मैं बताऊँगा आपको कि आप खांसी को कैसे दूर करें। तो आपको चाहिए लौंग, 2 4 5 लौंगे आपको पानी में डालकर उबाल लेना है। आपको 1 गिलास पानी डालकर उसमें 4 5 लौंगे डालकर आप उसको खूब उबालना है आपको उस पानी को, जब तक लौंग का कलर उस पानी में ना आया है। जब पानी का कलर चेंज हो जाए, लौंग का जो कलर है वो पानी में आ जाए, तब आपको लौंग को निकाल के गर्म पानी पीना है, जैसे कि आप चाय पीते हैं वैसे ही आपको पी लेना है। तो आप इसका इस्तेमाल करेंगे तो आपकी जो खांसी है वो बिल्कुल ठीक हो जाएगी, एकदम ख़त्म हो जाएगी। तो पहले दिन ही आपको इससे जो है आराम मिलेगा आपको, और आप 2 3 दिन करेंगे तो आपकी खांसी जो है बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो जाएगी। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें और एक कमेंट करके ज़रूर बताएं।